देखिए, आप मेरी बात खूब गौर से सुने। कितना भी वो मना करें, 5 बार उनको गर्म पानी पिलाइए। 5 बार खूब गर्म पानी उनको पिलाइए, जितना जैसे चाय पीते हैं ना, चाय मांगें तो पानी दें, और उनसे कहें कि जैसे चाय होती है गर्म, वैसा पानी चुस्कियाँ ले लेके पिए। ये बहुत फ़ायदेमंद है उनके लिए। और एक दवा आती है माजून आर केयर, 5-7 महीने लगातार खिलाएं। सुबह निहार मुँह यानी खाली पेट, और रात को सोते समय। और खट्टी चीज़ों के शौकीन हैं तो बिल्कुल अंकुश लगा दीजिए उनको 5-7 महीने के लिए, फिर चाहे कितनी खिलाना। अगर ये और वो दवा भी लेते हैं ना, जो लेते हैं, धीरे धीरे वो कम होगी, धीरे धीरे उनको फ़ायदा होगा। 5-6 महीने का संयम रखने वाला इंसान चाहिए। ऐसे ही हकीम साहब के तजर्बे का फायदा उठाने के लिए हमारे चैनल हकीम सुलेमान खान को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को दबाना ना भूलें, ताकि हकीम साहब के घरेलू नुस्खों से ज्यादा आप फायदा उठा सकें।